पानी में जीरा डाल के पियो अगर आपको ब्लोटिंग कम करनी है तो। पानी में धनिया सीड्स डालो ताकि आप अपने थायराइड लेवल्स को मेंटेन कर सको। पानी के साथ 2 साबुत काली मिर्ची खाओ ताकि आप हर टाइप की एलर्जीज को रिवर्स कर सको और साइनस को कंट्रोल कर सको। पानी में सौंफ डाल के पियो तो उससे आपके डाइजेशन इंप्रूव होगी। अपने पानी में अगर मुलैठी डाल के पीते हो तो आप कोल्ड एंड कफ को भगा सकते हो, बट ऑलवेज रिमेंबर ये कुछ टाइम पीरियड के लिए ही लेना होता है। पानी में अगर आप इलायची डाल के पीते हो तो आपकी बैड ब्रेथ की प्रॉब्लम खत्म होती है। एंड इसे शेयर कर दो अपने लव्ड वंस के साथ ताकि वो भी हेल्दी हो जाए।